الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ کرام، ذکر چل رہا تھا کہ نماز کے قائم کرنے کا صحیح معنی اور صحیح مفہوم یہی ہے کہ ہم اور آپ نماز کو اس کے تمام حقوق کے ساتھ ادا کریں۔ نماز کے ان حقوق میں سے کچھ حقوق کا ذکر اور ان کا تذکرہ میں سے پہلے کر چکا ہوں، آج میرے سامنے اس اہم ترین عبادت کا جو ایک حق ہے جس کے بغیر ہماری یہ عبادت نہ تو مکمل ہوگی اور نہ ہی صحیح اور درست ہوگی، وہ حق یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے اس عبادت کے لیے جو اوقات متعین فرمائے، انہی اوقات کے اندر اگر اس عبادت کو ہم ادا کرتے ہیں تب تو قبول ہوگی، لیکن اگر ہم نماز کا وقت ہونے سے پہلے اس عبادت کو ادا کر لیں تو ایسی صورت میں ہماری وہ عبادت صحیح نہیں ہوگی، یا نماز کا وقت گزر جانے کے بعد بغیر کسی شرعی عذر کے ہم یہ عبادت ادا کرتے ہیں تو ایسی صورت میں بھی ہماری یہ عبادت صحیح اور درست نہیں ہوگی۔ میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی پانچ وقت کی نمازوں کی خوشخبری سنائی، اس کے بعد دوسرے دن صبح کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور وہ آئے اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے اوقات بتلائے کہ جو نمازیں پانچ وقت کی فرض کی گئی ہیں وہ کن کن اوقات میں آپ کو ادا کرنی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جس طریقے سے نماز کے دیگر حقوق میں اور دیگر شرائط میں دیگر فرائض میں ہمارے یہاں کوتاہیاں پائی جاتی ہیں، اسی طریقے سے اس حق کے تعلق سے بھی ہمارے اندر خامی پائی جاتی ہے، کوتاہی موجود ہے۔ آئیے دیکھیے اس کی لازمیت اور فرضیت کے سلسلے میں کہ ہمیں
نماز کو اس کے صحیح وقت ہی میں ادا کرنا ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے آپ کے سامنے, اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, یقیناً نماز اہل ایمان پر فرض کی گئی ہے اور مقررہ اور متعینہ اوقات میں فرض کی گئی ہے. آپ اپنی مرضی سے جب چاہے پڑھ لیں, جب چاہے ادا کر لیں, شریعت نے کسی کو بھی اس کا اختیار نہیں دیا ہے. شریعت نے جو وقت متعین کر دیا ہے نماز کے لیے, اسی وقت میں آپ کو ادا نماز ادا کرنی ہے. علماء نے لکھا ہے آیت سے دو باتیں معلوم ہوتی ہیں, ایک تو یہ کہ نماز سارے مسلمانوں کے اوپر بلکہ سارے انسانوں کے اوپر یہ فرض اور لازم ہے, اور دوسری بات کہ یہ مقررہ اوقات میں ادا کرنی ہے. مفسرین لکھتے ہیں فی اوقات محدودۃ فلا یجوز اخراجها عن اوقاتها, مقررہ اوقات ہی میں ادا کرنی ہے, اور اس کے جو مقررہ اوقات ہیں ان سے ہم کو نماز ان کو نکال کر نہیں پڑھنی ہے. علی ای حال, کسی بھی حال میں, کان من امن او خوف, چاہے آپ حالت امن میں ہو, حالت سلم میں ہو, اور چاہے آپ حالت جنگ میں ہو, اللہ رب العزت نے نماز کے دیگر شرائط میں تخفیف فرمائی ہوئی ہے. اگر مسلمان حالت جنگ میں ہو, دشمنوں سے اگر ان کا سامنا ہے, اللہ رب العزت نے بعض شرائط میں تخفیف فرما دی ہے, لیکن وقت ایک ایسی شرط ہے جس میں اللہ رب العزت نے کوئی تخفیف نہیں فرمائی, الا یہ کہ کسی کے پاس کوئی شرعی عذر ہو, آنکھ لگ گئی سو گیا, آنکھ ہی نہیں کھلی نماز کے وقت میں, لیکن جب بھی اس کی آنکھ کھلی ہے اس وقت اس کو نماز ادا کرنی ہے. نماز کا وقت نکل چکا ہے لیکن نماز نہیں چھوڑنی ہے, لیکن نماز اس کو جب بھی اس کی آنکھ کھلتی ہے اس کو ادا کرنا ہے. یا بھول گیا, یاد ہی نہیں آیا کہ نماز کا وقت بھی نکل گیا گزر گیا, جیسے ہی یاد آئے اس کو نماز ادا کرنی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیہا اذا ذکرہ, کہ جو شخص کسی نماز سے سو جائے یا بھول جائے نماز, تو جب بھی اس کی آنکھ کھلے, جب بھی وہ بیدار ہو اور جب بھی اس کو یاد آئے, فلیصلیہا, نماز ادا کرنی ہے اس کو. تو ایسے لوگوں کے لیے رخصت ہے, یا جو سفر کی حالت میں ہو ان کے لیے گنجائش ہے, لیکن اللہ رب العزت نے جنگ کی حالت میں بھی نماز کی تعداد میں تخفیف فرما دی, لیکن کہا کہ نہیں دشمن سامنے ہے پھر بھی آپ کو نماز وقت پر ادا کرنی ہے, یہ معاف نہیں ہے. اور اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ یہ وقت کی جو شرط ہے نماز کے لیے, جس کے بغیر نماز ہماری صحیح نہیں ہوگی, یہ وہ شرط ہے کہ نماز کے دیگر جتنے بھی شرائط ہیں سب پر مقدم, اس کو اولیت حاصل ہے, یہ وہ شرط ہے. اسی لیے کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ ہماری سمجھ میں آ جائے کہ کتنی ہے میں یہ شرط. فرض کیجئے کہ ایک شخص ہے, وضو کے لیے پانی میسر نہیں ہے, دستیاب نہیں ہے, پانی نہیں مل رہا ہے, شریعت نے اس کے لیے کیا گنجائش رکھی ہے, کیا کرے گا ایسا انسان؟ پانی میسر نہیں ہے تو اس کا بدل شریعت نے رکھا ہے کہ وہ تیمم کرے گا, مٹی سے تیمم کرے گا اور نماز ادا کرے گا, وقت پر ادا کرے گا. اگر پانی میسر نہیں ہے تو مٹی ہی صحیح,
उसके जरिए से तयम्मुम करने के बाद उसको नमाज वक्त पर अदा करनी है। और फर्ज कीजिए कि पानी भी मौजूद नहीं है, या कभी ऐसी हालत भी हो सकती है कि मिट्टी भी मौजूद नहीं है, तो ऐसी सूरत में नमाज छोड़ देगा, नमाज का वक्त निकलने देगा, इंतजार करेगा। नमाज का वक्त निकल रहा है लेकिन न पानी है न मिट्टी है, कोई चीज मौजूद नहीं है। उलमा ने लिखा है ऐसी सूरत में वो जिस हालत में है उसी हालत में वो नमाज अदा करेगा। नमाज का वक्त नहीं जाना चाहिए, नमाज वक्त से मुअख्खर नहीं होनी चाहिए। बगैर वुजू के बगैर तयम्मुम के नमाज पढ़ेगा। और फर्ज कीजिए किसी शख्स के पास 70 औरत के लिए लिबास मौजूद नहीं है। इंसान के जिस्म का वो हिस्सा जिसकी सतरपोशी करना नमाज की हालत में लाजिम है, जरूरी है, या यूं समझे इससे भी ज्यादा संगीन सूरत हाल है, कोई लिबास ही दस्तियाब नहीं है। इंसान अपने घर के अंदर है, नमाज का वक्त हो रहा है, अजान हो रही है, नमाज हो रही है, क्या ऐसा शख्स इंतजार करेगा कि लिबास मिल जाए तो वो नमाज अदा करे? इंतजार नहीं करना है उसको, बेलिबासी की हालत में उसको नमाज अदा करनी है बगैर लिबास। अगर दस्तियाब नहीं है और जब तक दस्तियाब होगा नमाज का वक्त निकल जाएगा, ऐसी सूरत में उसे इसी हालत में नमाज अदा करनी। ये अलग बात है कि वो लोगों के सामने नहीं आएगा, खड़े होकर नहीं पढ़ेगा, ये उलमा ने लिखा है, कैसे नमाज अदा करेगा। बहरहाल तो वक्त की ये वो शर्त है जो नमाज के दीगर तमाम शराइत पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको मुकद्दम किया है। हालत खौफ में भी इसमें तख़फीफ नहीं फरमाई गई है। तो ये वक्त की तायीन शरीयत की जानिब से की हुई है और इसी की अहमियत की नजर पेशे नजर मशहूर खलीफा राशिद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दुनिया से जाते हुए आप बिस्तरे मर्ग पर थे, आखिरी सांसें ले रहे थे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो वसीयतें आपने की है उनमें से एक वसीयत ये भी है। हजरत उमर ने कहा इन्ना, हजरत अबू बकर ने कहा कि इन्ना लिल्लाह हक्कन बिल्लैल ला यक़बलुहु बिन्नहार व हक्कन लिल्लाह बिन्नहार ला यक़बलुहु बिल्लैल। अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक हक ऐसा है जो उसने रात में फर्ज किया है, जिसे वो आप दिन में अदा करेंगे तो कबूल नहीं करेगा। यानी रात की नमाज है तो आपको रात ही के हिस्से में अदा करनी है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक हक ऐसा है जिसको दिन में उसने फर्ज किया है, दिन ही में उसको अदा करना है। रात में आप अदा करेंगे तो अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाएगा, उसका वक्त मुकर्रर है। और कहा वअन्नहु ला यक़बलु अन्नाफिलत हत्ता तुवद्दी अल-फ़रीज़ा, आपकी नफल नमाज उस वक्त तक कबूल नहीं होगी जब तक कि आप फर्ज नमाज अदा न करें। ये वो लोग और फरमाए जो नवाफिल का बहुत एहतमाम करते हैं, बल्कि बाज हालात में देखने में आता है कि नवाफिल को फराइज से ज्यादा अहम समझते हैं। नवाफिल तो अदा करते हैं लेकिन फराइज अदा करने के लिए तैयार नहीं है। याद रहे नवाफिल को छोड़ फराइज को छोड़कर अगर नवाफिल के पाबंद है आप तो यह आपकी इबादत काबिल कबूल नहीं होगी। तो अंदाजा होता है कि यह कितनी अहम तरीन चीज है कि हमें नमाज के औकात की पाबंदी करनी है। लेकिन आइए जरा अपनी हालत पर हम गौर फरमाए कि क्या हम उन लोगों में से हैं जो नमाज के औकात की पाबंदी करते हैं, या उन लोगों में से हैं जो अपने कारोबार की पाबंदी करते हैं, अपनी तिजारत की पाबंदी करते हैं, अपने दुनियावी मामलात की पाबंदी करते हैं। बहुत दफा ऐसा होता है कि हम अपने कारोबार में लगे हुए हैं, नमाज का वक्त निकल जाता है और हम इसकी परवाह नहीं करते हैं। ये तो हमारी हालत है। और सुनने में ये बात भी आई है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं नमाजें इकट्ठी करते रहते हैं,
एक वक्त की, दो वक्त की, तीन वक्त की, चार वक्त की, पांच वक्त की नमाज इकट्ठी कर लेते हैं और दुनिया के कारोबार से फारिग होने के बाद, तिजारत से फारिग होने के बाद, मामला से फारिग होने के बाद सबसे आखिरी दर्जा किस चीज का आता है? नमाज का आता है। तब नमाज अदा करते हैं। ऐसी नमाज की कोई हैसियत नहीं है अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां, कोई फायदा नहीं है ऐसी नमाज का अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां। आइए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है सुनन अबी दाऊद की, जिसके रावी अबू कतादा है, कहते हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि अल्लाह ताला ने यह फरमाया है, यानी हदीस कुदसी है, क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, इन्नी फरस्तु अला उम्मतिका खमसा सलवात, कि यकीनन मैंने ऐ नबी आपकी उम्मत पर पांच वक्त की नमाज फर्ज की है, वाहितु इंदी अहदनन्नहु मन जा युहाफिज़ु अलैहिन्ना लिवक्तिहिन्ना अदखलतुहुल जन्ना, और अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने ये पुख्ता वादा किया है, मेरी तरफ से ये वादा है हर उस शख्स के लिए, इंसान के लिए, जो मेरे पास इस हाल में आया कि उसने नमाज के औकात की पाबंदी की होगी, हिफाजत की होगी नमाज को, उसके औकात में पढ़ा होगा, अदा किया होगा। अगर इंसान ऐसी हालत में मेरे पास आता है, अदखलतुहु अल-जन्ना, मैं उसको जन्नत में दाखिल करूंगा, ये फायदा है, ये वादा है अल्लाह रब्बुल इज्जत का उन तमाम लोगों से जो नमाज के औकात की पाबंदी करेंगे, और जो पाबंदी नहीं करेंगे उनके लिए क्या है, वह मल्लम युहाफिज़ अलैहिन्ना फला अहद लहु इंदी, और जो शख्स नमाज की हिफाजत नहीं करेगा, उसके औकात की पाबंदी नहीं करेगा, ऐसे शख्स के लिए मेरी जानिब से कोई अहदो पैमान नहीं है, कोई वादा नहीं है। अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो अपनी रहमत से माफ फरमा देगा, और चाहेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत तो सजा देने के बाद इस जुर्म की आपको जन्नत में भेजेगा। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की मर्जी पर मौकूफ है। और नमाज पर वक्त, वक्त पर अगर नमाज अदा की जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरगीब भी दिलाई। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने अल्लाह के रसूल से सवाल किया, अय्युल अमल अहब्बु इलल्लाह, कि कौन सा अमल अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब है, पसंदीदा है। काला अस्सलातु वला वक्तहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक्त पर नमाज को अदा करना अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजदीक ये महबूब तरीन अमल है। फिर आखिर हम इसके सिलसिले में क्यों गफलत का शिकार है, क्यों इसकी परवाह नहीं करते हैं? सारी तवज्जो हमारी दुनिया, दुनिया के मामलात और जमेलों पर रहती है, नमाज के ताल्लुक से कोई टेंशन हमें नहीं होती है। इसलिए जरूरत है इस जानिब भी फिक्रमंद होने की। और आइए इसी ताल्लुक से, अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नमाज अदा तो करते हैं लेकिन इंतजार करते हैं सबसे आखिरी वक्त में, कि जब नमाज का आखिरी वक्त होता है, गुजरने ही वाला होता है, उस वक्त जल्दी जल्दी में नमाज अदा कर लेते हैं, और ये समझते हैं कि हां बहुत बड़ा काम कर लिया है, ये नमाज उनकी अदा हो गई है, इसलिए वो लोग गौर फरमाए। तो अनस इब्ने मालिक कहते, मैंने अल्लाह के रसूल को फरमाते हुए सुना है, क्या तिलका सलातुल मुनाफिक यजलिसु यरकुबु शम्स हत्ता इज़ा कानत बैन क़र्नै शैतान क़ामा फनक़रहा अरबअन ला यज़कुरु फीहा इल्ला क़लीला, कहा कि जो लोग वक्त गुजरने का इंतजार करते हैं, आखिरी वक्त में नमाज अदा करते हैं, ऐसे लोग, कहा कि ये मुनाफिक की नमाज है जो बैठकर सूरज के गुरूब होने का इंतजार करता रहता है, यहां तक कि जब सूरज शैतान के दो सींगों के दरमियान होता है और उसके गुरूब होने का वक्त करीब और नजदीक आ जाता है तो क्या करता है, कामा फनकरा अरबन, खड़ा होता है और जल्दी जल्दी चार ठोंगे चार रकत पढ़ लेता है, चार रकत जल्दी जल्दी पढ़ लेता है। ऐसे शख्स का क्या हुक्म है, नमाज होगी ऐसे शख्स की? इस हदीस के अंदर वही सुनाई गई है, ये मुनाफिकीन की नमाज है जो इतनी लापरवाही का मुजाहरा करते हो,
لیکن اللہ رب العزت نے تو ہمیں صاحب ایمان بنایا ہے, مسلمان بنایا ہے, اس لیے ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں سے بچائیں اپنے آپ کو. جلدی جلدی چار رکعت پڑھ لیتا ہے, لا یذکر فیہا الا قلیلا, وہ تھوڑا سا اللہ تعالیٰ کو یوں ہی یاد کر لیتا ہے, جلدی جلدی میں یہ نماز ادا کر لیتا ہے. اور اسی جملے سے فقہا نے استدلال کیا ہے کہ نماز سکون کے ساتھ پڑھنا لازمی اور ضروری ہے. جلدی جلدی والی نماز یہ اللہ تعالیٰ کے قابل قبول نہیں ہوگی, سکون و اطمینان کے ساتھ نماز پڑھنا ہمارے لیے لازمی اور ضروری ہے. اور آئیے, جو لوگ کسی بھی حیثیت سے نماز کو ضائع کرتے ہیں یا نماز کے اوقات کی پابندی نہیں کرتے ہیں, ان کے لیے اللہ رب العزت نے ایک ایسی وعید سنائی ہے اور ایسے لوگوں کے لیے کیسی سزا رکھی ہے. قرآن کی آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کا تذکرہ کیا ہے جو اس کے مطیع و فرما بردار بندے ہیں, جو نماز کما حقہ ادا کرتے ہیں. اس کے بعد فرمایا کہ ان شریف اور نیک لوگوں کے بعد کچھ ایسے لوگ آئے جو نالائق تھے اور انہوں نے کیا کیا, نماز ہی کو ضائع کر دیا, برباد کر دیا, نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ گئے, نماز کو ضائع کر دیا. کئی مفسرین نے یہ لکھا ہے, نماز کے ضائع کرنے کی بہت ساری شکلیں ہو سکتی ہیں, صورتیں ہو سکتی ہیں. ان میں سے ایک شکل یہ بھی ہے کہ نماز کو اس کے اوقات سے مقررہ اوقات سے مؤخر کیا جائے, یہ بھی نماز کو ضائع کرنا ہے. ایسے لوگوں کا انجام اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے فسوف یلقون غیا, ایسے لوگ ہلاکت کا سامنا کریں گے, تباہی کا سامنا کریں گے, برباد ہوں گے ایسے لوگ. اور کسی مفسر نے کہا کہ غی جہنم کی ایک وادی کا نام ہے. جو لوگ نماز کو ضائع کرتے ہیں, چاہے اوقات کے اعتبار سے یا خشوع اور خضوع کے اعتبار سے, ارکان کے اعتبار سے, کسی بھی اعتبار سے, ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ نماز پڑھنے والے لیکن نماز کو نماز کی طرح سے نہیں پڑھتے ہیں, ان کا یہ حشر ہوگا. اور آئیے اس سلسلے میں ایک اور حدیث میرے سامنے ہے, عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ جو اللہ کے رسول سے روایت کرتے, اور علماء کی محدثین کی ایک بڑی جماعت نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے, مسند احمد کی روایت ہے, مشہور روایت. کہتے ہیں عبداللہ ابن عامر انہ ذکر الصلاۃ یوما بین اصحابہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دن نماز کی اہمیت اور اس کی فضیلت کا تذکرہ فرمایا اپنے صحابہ کے سامنے. اس موقع سے آپ نے کہا فقال من حافظ علیہ کانت له نورا و برہانا و نجاتا یوم القیام. اللہ کے رسول نے فرمایا من حافظ علیہ, جس شخص نے نماز کی حفاظت کی, پابندی کی, اس کے شرائط کی, اس کے ارکان کی, ہر اعتبار سے نماز کی حفاظت کی, کیا فائدہ ہوگا؟ کانت لہو نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ, یہ نماز اس کے لیے نور ہوگی, روشنی ہوگی. بعض علماء نے حقیقی روشنی پر اس کو معمول کیا ہے کہ وہاں کی تاریکی میں اس کو دوسروں سے روشنی مانگنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جو شخص نماز پابندی کے ساتھ, شرائط کے ساتھ ادا کرتا رہا ہے, ساری چیزیں اس کے سامنے روشن ہوں گی, واضح ہوں گی. یا کسی نے کہا کہ اس کا چہرہ روشن ہوگا, یا معنوی نور کسی نے کہا ہے کہ دنیا اور آخرت دونوں جہان میں سلامتی کے راستے ایسے لوگوں کے لیے واضح رہیں گے, دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی, قیامت کے دن بھی. کن کے لیے؟ جو نماز کی حفاظت کرتے ہیں, نماز کے شرائط کی اور اس کے ارکان کی, اس کے فرائض کی حفاظت کرتے ہیں, پابندی سے نماز ادا کرتے ہیں, یہ فائدے ہوں گے. وہ برہانن, اور یہ نماز اس کے کمال ایمان کی علامت اور نشانی ہوگی. قیامت کے دن اگر کوئی چیز ہمارے کام آئے گی
तो वह ये नमाज काम आएगी। लेकिन जो चीज हमारे काम आनी है वो हम करने के लिए तैयार नहीं है, दुनिया के मामलात में उलझे रहते हैं। जो दुनिया दुनिया का खजाना हमें यही छोड़ के जाना है, अगर सही रास्ते में खर्च नहीं किया है, उसका सही इस्तेमाल नहीं किया है, तो वो भी मसला है कि बाद में लोग इसका मिसयूज करेंगे और उसका नतीजा क्या होगा। तो यही नमाज कयामत के दिन काम आएगी आपके। और कयामत की जो पहली मंजिल है कब्र है, उसमें भी ये इबादत काम आएगी आपके। काम नजातन, और ये नमाज अल्लाह ताला के अजाब से नजात का जरिया और सबब होगी, जहन्नम के अजाब से बचाएगी ये नमाज, अगर आप इस इबादत की पाबंदी करेंगे। और जो लोग पाबंदी नहीं करेंगे, और अफसोस होता है कि बहुत से लोग पाबंदी नहीं करते, नमाज या तो पढ़ते ही नहीं है, जो पढ़ते हैं जो मस्जिद में आते हैं जैसी पढ़नी चाहिए वैसी नहीं पढ़ते, वो लोग सुने उनका अंजाम क्या होना है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया वमन लम युहाफिज अलैहा लम यकुल लहू नूरुन वला बुरहानुन वला नजात। जो तीन फायदे इससे पहले नमाज के जिक्र किए गए, इनमें से कोई फायदा ऐसे लोगों को हासिल नहीं होगा। चलिए अगर यही तक बात होती तो मसला आसान था कि ये फायदे उनको मयसर नहीं होंगे, लेकिन बात इतनी ही नहीं है, उसके बाद भी है। का वकान यौम अल कियामत मा फिरौन, ऐसा शख्स कयामत के दिन फिरौन के साथ होगा, हामान के साथ होगा, कारून के साथ होगा, उबय इब्न खलफ के साथ होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चार नाम जिक्र फरमाए। जो लोग नमाजों को जाया करते हैं, नमाज की पाबंदी नहीं करते हैं, ऐसे लोग कितने बड़े मुजरिम हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की निगाह में। फरमाया अल्लाह के रसूल ने कि ऐसे लोगों का हश्र कयामत के दिन फिरौन के साथ होगा। फिरौन का नाम लिया गया। बादशाहीन हदीस ने जिक्र किया है कि फिरौन, या यही चार नामों का क्यों तस्करा किया गया है? नाम तो और काफिरों के भी हो सकते थे। आइए सुनिए वजह क्या है। फिरौन के साथ हश्र होगा, फिरौन कौन था? शायद इसके तारुफ के लिए नाम ही काफी है कि अपने जमाने का कितना बड़ा हुक्मरा था, कितना बड़ा नाफरमान था, कितना बड़ा जालिम था यह शख्स। हुकूमत और सल्तनत का जो गुरूर इसको था, उस गुरूर के नतीजे में मूसा अलैहिस्सलाम को खातिर में नहीं लाया ये शख्स, और अल्लाह की तरफ से जो अहकाम है उनको टुकराता रहा। इसलिए उलमा ने कहा है कि जो लोग हुकूमत और इख्तदार में मसरूफ होने की वजह से हाकिम वक्त है और सारी सल्तनत को देखते हैं, लेकिन अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं तो याद रहे, सारी सल्तनत चलाते हैं लेकिन अगर नमाज की हिफाजत नहीं करते हैं मुसलमानों के हुक्मरान कि हमारे पास टाइम नहीं नमाज पढ़ने के लिए, याद रहे। कारू फिरौन के साथ ऐसे लोगों का हश्र होगा। दूसरी शख्सियत किसका नाम लिया गया है? हामान के साथ ऐसे लोगों का हश्र होगा। हामान कौन था? फिरौन का वजीर था, सेक्रेटरी था ये। जो लोग नमाज के लिए कहते हैं कि हम सेक्रेटरी है, ऑफिस सेक्रेटरी है, वजीर है, मंत्री है, हमारे पास बहुत सारे मामलात है, टाइम नहीं नमाज पढ़ने के लिए, नमाज का वक्त निकल जाता है, नमाज ही अदा नहीं करते, ऐसे वजीरों के लिए ये वईद है कि ऐसे वजीरों का हश्र क्या होगा? ऐसे वजीरों का हश्र फिरौन के वजीर के साथ होगा। और आइए तीसरा नाम जो जिक्र किया गया है वो कौन है? कारून का जिक्र किया गया है। ये कारून कौन था? अपने जमाने का बिलियनर था, आप जो भी कह सकते हो, सबसे बड़ा मालदार इंसान था, बेपनाह खजानों का मालिक था, या आप कहें आजकल की जबान में तो फिरौन का वजीर खजाना कह लीजिए, सारी दौलत और सल्तनत उसके के खजाने उसके पास थे।
लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह की जानिब से हुक्म आया वब्तगू फीमा आताक अल्लाह दारल आखिरा वला तंसा नसीबक मिन अद्दुनिया, कि ये खजाना जो अल्लाह ने दिया इसमें से कुछ अल्लाह की राह में भी खर्च करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने यह पैगाम पहुंचाया कारून को, लेकिन कहा कि नहीं, ये तो मैंने अपने खून पसीने से कमाया जैसा कि आजकल लोग कहते हैं, इसमें अल्लाह ताला का क्या अमल दखल है कि उसने मुझे दिया है, टुकड़ा दिया कि नहीं, मैं ज़कात उकात कुछ नहीं दूंगा इसकी। नतीजा क्या हुआ? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको खजाने के समीत जमीन में धंसा दिया। ये सजा अल्लाह ताला ने दुनिया में दी और आखिरत में जो सजा मिलने वो बाकी है। लिहाजा गौर फरमाए ऐसे मालदार हजरात, मालदार मुसलमान जो दिन रात अपने खजाने गिनते रहते हैं, रजिस्टर तलाश करते रहते हैं, बही खातों में तलाश करते हैं कि किस पर कितना उधार है, किस पर कितना कर्ज है, किससे कितना वसूल करना है, किससे नहीं करना है, ये सब देखते रहते हैं। लेकिन नमाज का वक्त आता है, निकल जाता है, एक नमाज नहीं कई कई वक्त निकल जाते हैं, मस्जिद में जाने के लिए नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं है, ऐसे लोगों का आश्र कारून के साथ होगा। और चौथा शख्स जिसका नाम जिक्र किया गया है, उबई इब्न खलफ। ये कौन था उबई इब्न खलफ? ये मुशरिक था, काफिर था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चैलेंज किया था इसने कि मैं कसम खाकर कहता हूं कि मैं आपको कत्ल करके रहूंगा, और अल्लाह के रसूल ने भी फरमा दिया था कि इंशाल्लाह मैं ही तुझको कत्ल करूंगा। और यही एक काफिर है जो अल्लाह के रसूल की जिंदगी में आपके हाथ से ये कत्ल किया गया है। ये ताजिर इंसान था, तिजारत करता था ये शख्स। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो लोग तिजारत में इस हद तक मसरूफ हो जाए, मशगूल हो जाए, कारोबार में लग जाए कि नमाज का एक नमाज का वक्त नहीं कई कई नमाजों के औकात निकल जाए, माफ फरमाइएगा, ये आपका कारोबार ये काम आने वाला नहीं है। कितनी मसरूफियत है आप कारोबार में है, शरीयत ने नमाज को उसके वक्त पर पढ़ने का हुक्म दिया है, आपको पाबंदी करनी है, और नहीं करते हैं तो फिर इसका सामना करने के लिए अल्लाह ताला के यहां तैयार हो जाइए। और सऊदी अरब के मशहूर आलिम दीन इब्ने बाज रहमतुल्लाह अलैह ने यह वाकया जिक्र की, हदीस जिक्र करने के बाद लिखते हैं, कहते हैं हाजल वईद यदुल्लु बिला शक ला कुफ्र मन तरक सलात। कहते हैं कि इतनी सख्त वईद है इस हदीस के अंदर, इससे पता लगता है कि जो शख्स नमाज छोड़ देता है, अगरचे ये मानता हो कि यह वाजिब है, जरूरी है, पढ़ना चाहिए, सब कुछ कहता हो, लेकिन इसके बावजूद नमाज नहीं पढ़ता है, ऐसा शख्स मुसलमान ही नहीं है, दीन इस्लाम से खारिज है। ये मुफ्ती आजम है, सऊदी अरब के मुफ्ती आजम थे ये, उनका ये फतवा है इस हदीस की रोशनी में। इसलिए गुजारिश यही है मेरी आपसे कि नमाज के जो हुकूक बतलाए गए हैं, जो शराइत बतलाए गए हैं, और जो उसके आदाब और सुनर मुस्तहबात सारी चीजें बतलाई गई हैं, उनको उन पर अमल करने की कोशिश करें। अगर हम नहीं जानते हैं तो उनको सीखने की कोशिश करें। अल्लाह ताला के यहां ये उज्र आपका काबिल कबूल नहीं होगा कि हम नहीं जानते थे। बालिग होने के बाद हर शख्स की जिम्मेदारी है, मां बाप ने अगर उसको नहीं सिखाया है तो बालिग होने के बाद वो खुद से सारी चीजों को समझने की कोशिश करें कि नमाज के शराइत क्या है, फराइज क्या है, सुन्नतें क्या है, आदाब क्या है नमाज के, ये सारी चीजें हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नमाज के तमाम हुकूक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।